साउंड इफेक्ट्स हमारी नॉर्मल वीडियो में चार चांद लगा देते हैं। साउंड इफेक्ट्स की वजह से ज्यादातर क्रिएटर्स की वीडियो वायरल जाती है। अगर आपको भी फ्री में साउंड इफेक्ट्स चाहिए तो आपको चले आना है इस वाली वेबसाइट पे। यहाँ पर आपको टाइप करना है जिस भी टाइप के आपको साउंड इफेक्ट्स चाहिए। मैं आपको स्क्रीन पे कुछ साउंड इफेक्ट्स के नेम शो कर रहा हूँ जो पॉपुलर है और ज्यादातर क्रिएटर्स इनको यूज में लेते हैं। तो यहाँ पर आपको जो भी साउंड इफेक्ट चाहिए उसको आपको यहाँ पर डाल के सर्च करना है एंड जो भी साउंड इफेक्ट आपको पसंद आता है उसको आप यहाँ से डाउनलोड करके एडिट करते टाइम अपनी वीडियो में यूज कर सकते हैं। अब आपकी भी वीडियो वायरल होने वाली है। अब इस वेबसाइट का लिंक चाहिए तो मुझे फॉलो करके कमेंट में लिखो साउंड इफेक्ट्स। मैं आपको इस वेबसाइट का लिंक पर्सनली आपके डीएम में सेंड कर दूंगा।